हेलो जैसे मेरा न्यू चैनल। तो आज मैं आपको इस पेंसिल की एक अनबॉक्सिंग कराकर दिखाता हूँ। देखो गाइस, ये पेंसिल है 0.90 फ्लेयर टफ। तो अभी गाइस मैं आपको अनबॉक्सिंग कराकर दिखाऊँ। ये पेंसिल है, इससे टफ भाई नोक है भाई। ये देखो, ये 0.90 है। ये देखो, ये है ऐसे। देखो भाई बिल्कुल इतनी स्मूथ चलते हैं गाइस। और भाई ये भी आपको मस्त, और यदि आपको ना ड्राइंग के लिए मस्त लगेगी। मैं ना आपको ना अगले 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 अब मैं ना आपको दूसरी बार ना डोजो की ड्राइंग दिखाऊंगा, वो मैं इसी से बनाऊंगा, ठीक है गाइस। तो गाइस आप प्लीज़ यार, आप सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं चाहते तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, टेक केयर।